नमस्कार बच्चों मैं हूँ आपकी दोस्त फूल कुमारी आज मैं आपको जंगल के सबसे बड़े जानवर हाथी की कविता सुनाऊंगी और कविता का शीर्षक है हाथी हाथी आता जूम के धर्ती मिट्टी चूम के कान हिलाता आता है गन्ने पत्ते खाता है देखो इसके लंबे दांत मू के अंदर दूसरी पांत आखे इसकी छोटी छोटी सुन तो इसकी काफी मोटी हाथी आता जूम के धर्ती मिट्टी चूम के धन्यवाद तो बच्चों कैसी लगी हाथी की कविता? जानते हैं हाथी बड़ा प्यारा होता है इतना बड़ा और शक्तिशाली होने के बाद भी किसी को तंग नहीं करता हम भी बड़ेों के हाथी जैसे शक्तिशाली और शान बनेंगे आपको भी अगर ये कविता अच्छी लगी तो मुझे बताईए और सुनते रहिए अपनी दोस्त फूल कुमारी को